हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पाव भाजी। सब्जियां काट ली है और अब हम कुकर में तेल डालेंगे। कुकर में पाव भाजी जल्दी बन जाती है। इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे। प्याज थोड़ा सा भुन जाए फिर इसमें डालेंगे हम अदरक लहसुन। इसको भी अच्छे से पकाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर को अच्छे से पकाते हुए जब टमाटर अच्छे से पक जाए अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक को टमाटर में अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी गलेंगे। टमाटर गल चुके हैं। अब इसमें जाएंगे मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसमें पाव भाजी मसाला डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें कटी हुई सब्जियां मिक्स करके पानी डाल के बॉईल होने के लिए रख देंगे। 2-3 सीटी लगाएंगे इसमें ताकि सब्जी अच्छे से गल जाएं। सब्जियां गल चुकी हैं। अब इसको मैशर से मैश करेंगे। इसको गरम गरम ही मैश करना होगा ताकि ये अच्छे से मैश हो जाए। भाजी मैश हो चुकी है। इसमें जाएगा घी। तड़का तैयार करेंगे। तड़के में जीरा, हींग, कसूरी मेथी, इसको छौंक लगाएंगे। तब तक हम पाव काट लेंगे। पाव को हमें अच्छे से बीच से बराबर मात्रा में काटना है। सारे पाव हम इकट्ठे काट के रख लेंगे ताकि सेकने में आसानी हो। पाव हमारे कट चुके हैं। अब हम तवे पे घी लगाएंगे। फिर अपने पाव को डालेंगे। पाव को उलटते पलटते दोनों साइड से सेकेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। इससे पाव का टेस्ट बढ़ जाता है। कसूरी मेथी से पाव बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पाव हमारे सिक गए हैं और पाव भाजी रेडी है।